नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके आया हूँ जो 3 साल से ऊपर बच्चे के लिए जो घर में रखने का मेडिसिन जो कि आप बच्चे को दे सकते हैं। ठंडा से लेकर दस्त की दवा तक आपको पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। अगर दोस्तों मेरे वीडियो पर आप नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, क्योंकि इसी तरह जो मैं मेडिसिन का रिव्यू लाता रहता हूँ। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों मोंटेमेरी, हिस्टाकाइंड, मैक्स्ट्रा, कूफरेस्ट एलएस जूनियर, एंजोमिंट, O2M और दोस्तों ये है जो आपका मेट्रोनिडाजोल बेंजोएट ओरल सस्पेंशन, कॉम्बिलोक्स इरोक्स CB475 और ये वैक्सीनिल की पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों इस दवा को या सिरप को कौन कौन स्थिति में बच्चे को दे सकते हैं, आपको इसका डोज और इसका साइड इफ़ेक्ट्स पूरे जानकारी दूंगा। पूरे वीडियो का अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। बात करते हैं दोस्तों मोंटेमेरी सस्पेंशन की। दोस्तों ये मेरियन कंपनी प्रोडक्शन करती है जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। इसका 60 ml जो इसमें दिया गया है। प्राइस की बात करें 89 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। दोस्तों देख सकते हैं शेक विल बिफोर यूज, यानी कि कंपनी ने साफ साफ लिख दिया कि मेडिसिन या सिरप देने से पहले इसे आप जरूर 1 से 2 बार ऐसे हिला के आराम से दे सकते हैं, क्योंकि इसका जो मात्रा बच्चे में सही मिले। अगर कंपोजिशन की बात करें लिबोसट्राजिन एंड मोंटालुकेस्ट सस्पेंशन इसमें जो ऐड किया गया है। बात करते हैं दोस्तों इसका लाभ के बारे में। दोस्तों ये बच्चे में जो सर्दी खांसी जुकाम इसके साथ ज़्यादा छींक रही हो, या बच्चे ज़्यादा शाम को बाद ज़्यादा छींक रही हो, इसे आप दे सकते हैं। दोस्तों ये एक बेहतरीन सिरप है। बच्चे में हालांकि जो वेदर चेंज होती है उसके कारण से जैसे कि जुकाम सर्दी आदि बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। इसके कारण से बच्चे में जो आँख लाल पड़ जाना, आँख से पानी गिरना, छींक जैसे समस्या, सर्दी जुकाम नाक बहना में इसे यूज कर सकते हैं। इसका जो मात्रा जो 3 साल से ऊपर बच्चे को आप 4 ml करके दिन में 1 बार दे सकते हैं शाम के वक्त। इससे जो बहुत बच्चे को बहुत ही आराम मिलेगी। दोस्तों इसका साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो ये बच्चे में जैसे उल्टी और जी मिचलाना जैसे समस्या में देखने को मिलती है। दोस्तों पर 99% चांस कम होती है। बच्चे में ये बहुत ही असरदार जो सिरप है दोस्तों मोंटेमेरी सस्पेंशन। दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों हिस्टाकाइंड सस्पेंशन के बारे में। दोस्तों इसी तरह जो कंपनी प्रोडक्शन करती है जो कि मैनकाइंड कंपनी, जो इंडिया की एक बेहतरीन कंपनी है। ये जो 60 ml जो डब्बे में दिया गया है, इसकी प्राइस की बात करें 84 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। कंपोजिशन की बात करें जो फेक्सोफेनाडाइन हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों इसका लाभ की बात करें इसी तरह जब बच्चे में एलर्जी से समस्या जैसे छींकना, सर्दी जुकाम खांसी, ये बहुत ही असरदार काम करती है। अगर आपका बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम या छींक, आँख लाल पड़ जाना जैसे समस्या रहती है, इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों इसका यूज करने का तरीका सुबह शाम खाने के बाद 3 साल से ऊपर बच्चे को 4 ml करके दे सकते हैं, और जो 5 साल बच्चे को 5 ml करके सुबह शाम दे सकते हैं। दोस्तों ये जो सिरप डॉक्टर को दिखा के दे देने वाली सिरप है, इसलिए दोस्तों डॉक्टर को प्रेस्क्राइब के बिना इस सिरप को ज़रूर मत देना, क्योंकि डॉक्टर ही बच्चे का स्थिति देख के उसका डोज और कितना मात्रा देना चाहिए डॉक्टर लोग ही तय करते हैं। दोस्तों इसका साइड इफेक्ट की बात करें ऐसे उल्टी जी मिचलाना जैसे समस्या देखने को मिलती है। इसके अलावा जो कब्ज की समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों ये थी हिस्टाकाइंड सस्पेंशन की कुछ जानकारी। और बात करते हैं अभी जो मैक्स्ट्रा सिरप के बारे में। दोस्तों मैक्स्ट्रा सिरप जो कि बेहतरीन सिरप है, जो 60 ml डब्बे में दिया गया है, देख सकते हैं। इसका जो प्राइस की बात करें 79 रुपये का इसका प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको मिल सकती है। इससे जो प्रोडक्शन करती है जेबनोस्ट, इसका जो प्रोडक्शन करती है जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों ये प्रेस्क्राइब के जो मिलने में दवा है,
यानी कि आपको प्रेस्क्राइब्स के दिखा के या बच्चे को दिखा के इस जो सिरप को ले सकते हैं। कंपोजिशन की बात करें, फेनिलएल्फेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेरामाइन मेल्ट इसमें जो ऐड किए गए हैं 5 mg प्लस 2 mg करके इसमें जो ऐड किया गया है दोस्तों। ये जो दोस्तों बच्चे में जो सर्दी खांसी जुखाम, आँख लाल पड़ जाना, आँख में पानी आना, नाक बहना, बच्चे जो शाम के बाद ज़्यादा छींकते हैं, इसे आप यूज़ कर सकते हैं। ये आपको बहुत ही जो असरदार काम करेगी। इसका डोजेस की बात करें, जो 3 साल के ऊपर बच्चे के जो 3 ml करके दे सकते हैं और सुबह शाम खाने के बाद, और 5 ml करके 5 साल बच्चे को दे सकते हैं। दोस्तों ये थी मैक्स्ट्रा सिरप की कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो उल्टी जैसे समस्या, जिम चलाना, जो कब्ज जैसी समस्या देखने को मिलती है, पर दोस्तों ये 99% चांस कम होती है। दोस्तों ये थी जो 3 एक कैटेगरी के सिरप जो कि सर्दी खांसी जुखाम में ये 3 काम देती है। अगर चाहे तो घर में डॉक्टर को दिखा के रख सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों कुफारेस्ट LS जूनियर सिरप की, जो कि 60 ml डब्बे में दिया गया है, जो सेंचुर फार्मास्यूटिकल सिरप एडिशन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। प्राइस दिया गया है 70 रुपीज़, यानी कि 70 रुपये का जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। दोस्तों ये प्रेस्क्राइब से मिलने वाली दवा है। इसके कंपोजिशन की बात करें, लिबोसट्टाबोल सल्फेट, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुइफेंसेंस सिरप इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इसका लाभ के बारे में। दोस्तों बच्चे में जब सर्दी खांसी जुखाम होती है, उसके साथ खांसी आती है, दोस्तों सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी, इसे यूज कर सकते हैं दोनों में। दोस्तों जब बच्चे खांसते हैं, जिसके कारण से बच्चे रात में सोने में प्रॉब्लम होती है, गड़गड़ाहट, कफ जम जाना सीने में जैसे तकलीफ, इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों एक बेहतरीन और शानदार सिरप है। डोजेस की बात करें तो सुबह शाम बच्चे को दे सकते हैं। जो 3 साल से ऊपर बच्चे को 3.5 ml करके दे सकते हैं, और जो 5 साल बच्चे हैं इसे 5 ml करके सुबह शाम दे सकते हैं। इसका साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें, कब्ज जैसी समस्या देखने को मिलती है, पर दोस्तों 99% चांस कम होती है। ये थी दोस्तों जो कुफारेस्ट LS जूनियर की कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर बच्चे में खांसी देखने को मिलती है, बलगम वाली खांसी और किसी तरह की खांसी जैसे कि सूखी खांसी, तो इसे यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों एंजोमिंट डाइजेस्टिव सिरप के बारे में। दोस्तों एक बेहतरीन सिरप है, देख सकते हैं, जो नेचुरल डाइजेस्टिव एंजाइम्स विथ मल्टीविटामिन इसमें जो ऐड किया गया है। इसे प्रोडक्शन करती है ब्लू बायोटिक कंपनी प्रोडक्शन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। प्राइस की बात करें, जो 129 यानी कि 129 रुपये इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। कंपनी ने यहाँ साफ साफ लिख दिया, शेक विल बी फॉर यूज, यानी कि इसे देने से पहले जरूर इसे 2-3 बार हिला के दीजिए, क्योंकि ये जो बच्चे की सही मात्रा मिल सके। दोस्तों ये 200 ml डब्बे में आता है, जो कि एक प्लास्टिक डब्बे है। दोस्तों इससे जो कौन कौन स्थिति में यूज कर सकते हैं, मैं आपको पूरा जानकारी दूंगा। दोस्तों ये जो बच्चे में जो डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक नहीं होती है, पेट फूल जाती है, खाने में बच्चे जो हिचकिचाते हैं, खाना नहीं खाते, गैस बनना, अगर आपका बच्चा दुबले पतले हो, इसलिए मल्टीविटामिन ऐड किया गया है। दोस्तों एंजाइम्स उस मल्टीविटामिन, यानी कि आपको एंजाइम्स यानी कि डाइजेशन को ठीक करती है, यानी खाना को आपको बच्चे के पेट में हजम करती है। उसके अलावा इसमें जो मल्टीविटामिन दिया गया है, जो आपका बच्चे को ग्रो करती है, हेल्थ बढ़ती है बच्चे की, जिसके कारण से बच्चे स्वस्थ रहती है। दोस्तों अगर इसका जो डोजेस की बात करें तो सुबह शाम खाने के बाद जो 3 साल से बच्चे को 2.5 ml करके दे सकते हैं, पर दोस्तों ये डॉक्टर के प्रेस्क्राइब्स के अनुसार देना चाहिए, क्योंकि बच्चे की रोग और बच्चे की वेट के अनुसार डॉक्टर लोग ही इसके प्रेस्क्राइब करते हैं। मेरी सलाह से कोई सा भी मेडिसिन हो या सिरप हो, ज़रूर अपने डॉक्टर को कंसल्ट करिए। उसके बाद कोई सा भी मेडिसिन हो या सिरप हो तो आप दे सकते हैं। दोस्तों ये थी जो एंजोमेंट
जो सिरप की कुछ जानकारी। दोस्तों बात करते हैं OTM सिरप के बारे में। दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों, डिलीशियस मैंगो फ्लेवर इसमें जो ऐड किया गया है, जो कि एक बेहतरीन टेस्ट है। दोस्तों बच्चे आराम से खा लेते हैं। इसका जो 60 ml इस जो प्लास्टिक डब्बे में दिया गया है। बात करते हैं दोस्तों इसे कंपनी की, जो मेडली फार्मास्यूटिकल से जो प्रोडक्शन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। प्राइस की बात करें 57 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। कंपोजिशन की बात करें, जो ओफ्लाफैक्सिन एंड मेट्रोनिडाजोल ओरल सस्पेंशन इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों ओफ्लाफैक्सिन एंड मेट्रोनिडाजोल की पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों ये जो ओफ्लाफैक्सिन और मेट्रोनिडाजोल जो बच्चे में दस्त होती है, बच्चे ज़्यादा दस्त करते हैं, पतला दस्त यानी कि डायरिया, दिन में 10 से 12 तक जो डिसेंट्री करती है, जो पतले जैसे पानी जैसे, तो इसे ज़रूर देना चाहिए। बच्चे की दस्त के लिए दोस्तों ये O2M एक रामबाण जो सिरप है, मेरा एक्सपीरियंस मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों इसे 1 से 2 बार देने से बच्चे में जो आपका दस्त कम हो जाती है, तो इसे आप ज़रूर डॉक्टर को दिखा के ज़रूर दें। इसके अलावा बच्चे पेट में कोई इन्फेक्शन हो, कोई तरह की जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो खाने की जो वजह से, या कोई ज़्यादा फास्ट फूड खाया हो, अनडाइजेशन हो गया है, इंडाइजेशन हो गया है, तो इसे यूज करें, जिसके कारण से बच्चे में दस्त लगती है तो ये 100% वर्क करती है। दस्त को दोस्तों ये 1 से 2 दिन अंदर ये ठीक कर देती है। दोस्तों ये मेरा एक्सपीरियंस है। देख सकते हैं दोस्तों, इसे जो मेडली कंपनी इसे जो कैप में भी दिया गया है। दोस्तों अगर इसका डोजेस की बात करें, तो सुबह शाम अगर 3 साल से ऊपर बच्चे हैं तो 4 ml करके दे सकते हैं। ये 1 से 2 बार देने तक बच्चे ठीक हो जाते हैं। दोस्तों इसका जो साइड इफ़ेक्ट्स कब्ज जैसी समस्या देखने को मिलती है, पर दोस्तों 99% चांस कम होती है। बात करते हैं दोस्तों मेट्रोनिडाजोल बेंजोएट ओरल सस्पेंशन की। दोस्तों ये गवर्नमेंट की मिलने वाली दवा है, इसका कंपनी भी बहुत सारी आते हैं मेट्रोनिडाजोल की। इसका मैं फ़ायदे के बारे में आपको डायरेक्ट बता देता हूँ। दोस्तों इसको जो बच्चे में अंडाइजेशन होती है, जिसके कारण से दस्त जैसी समस्या देखने को मिलती है, बच्चे में पेट में इन्फेक्शन हो जाती है, बच्चे ज़्यादा दस्त करते हैं, गैस बनती है पेट में, पेट फूल जाती है, जो खाना नहीं जो खाते बच्चे, इस स्थिति में इसे भी यूज किया जाता है। दोस्तों इसे ज़रूर डॉक्टर को दिखा के अपने यूज करें। मात्रा की बात करें, डॉक्टर लोग ही इसका मात्रा तय कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे की स्थिति और वेट एज के अनुसार इसे दे सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं दोस्तों एंटीबायोटिक की, जो बच्चे में दिए जाने वाले एंटीबायोटिक जब सर्दी खांसी जुकाम जैसी समस्या बनती है, कफ होती है, बच्चे में बहुत सारी इन्फेक्शन होती है, जो कोई सा भी मेडिसिन लेने से कंपनी के नाम नहीं लेते, तब डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। दोस्तों एक कॉम्बिलक्स CB ड्राई सिरप है। दोस्तों इसमें दोस्तों एक पानी भी आता है, इसमें यहाँ तक डाला जाता है, फिर इसे हिला के बच्चे को दिया जाता है। दोस्तों ये 7 दिन तक दिया जाता है। अगर इसका कंपनी की बात करें तो कैचेट फार्मास्यूटिकल इसे जो प्रोडक्शन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों इसका प्राइस 59 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। कंपोजिशन की बात करें, एमोक्सिलिन एंड पोटेशियम क्लार्बोनेट इसमें जो ऐड किया गया है, इसकी मैं पूरी जानकारी दूंगा। दोस्तों ये जो एमोक्सिलिन एंड पोटेशियम क्लार्बोनेट है, एक एंटीबायोटिक सिरप है। दोस्तों जब बच्चे में सर्दी खांसी जुकाम या कब्ज जम जाती है सीने में, जो कंपनी के नाम नहीं लेते, तो इसी जो कारण से डॉक्टर को इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। इसका हालांकि बहुत सारी जो लाभ देती है, जैसे कि डॉक्टर लोग ही इसे तय करके देते हैं। दोस्तों एक ड्राई सिरप है, जैसे कि मैंने बताया, तो इसे इसका जो इस्तेमाल डॉक्टर को दिखा के ज़रूर देना चाहिए। अपने आप इस जो एंटीबायोटिक सिरप का कभी मत देना। दोस्तों ये जो सिरप है, डॉक्टर जो पेशेंट को या बच्चे को देख के उसका मात्रा तय करते हैं। इसलिए मेरी सलाह है कि इस जो कॉम्बिलक्स CB को देने से पहले अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। दोस्तों ये जो कॉम्बिलक्स CB है, इसका जो आपका जो कि टैबलेट फॉर्म में आता है, जो कि
बड़े के लिए बनाए गए हैं दोस्तों ये थी कुछ कॉम्बिलेसिबी की इन्फॉर्मेशन। इसका साइड इफेक्ट्स की बात करें दोस्तों, इसको लेने से बच्चे में दस्त ज़्यादा देखने को मिलती है, यानी कि डायरिया की समस्या। अगर इसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो तो इसे बंद जरूर करें और बच्चे को डॉक्टर के पास ले जाए, फिर डॉक्टर ही तय कर सकते हैं और कौन सा मेडिसिन देना चाहिए। तो दोस्तों बात करते हैं इरोक्स CB 457 की, जो एक एमोक्सिलिन पोटेशियम क्लार्बोनेट जो ओरल सस्पेंशन IP इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों ये पाउडर के फॉर्म में आता है। इसमें 6.6 ग्राम जो पाउडर दिया गया है, देख सकते हैं। और इससे जो 30 ml जो वाटर ऐड किया जाता है, जो कि एक प्योर वाटर होता है। दोस्तों ये जो पॉइंट दिया गया है, इस तक पानी दे के अच्छे तरह से हिलाइए। अगर घुल मिल जाए तो बच्चे को ज़रूर दे। अगर इस जो सिरप को देने से पहले अपने जरूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। इसे माइक्रो जो कंपनी प्रोडक्शन करती है, जो कि इंडिया की बेहतरीन कंपनी है। प्राइस की बात करें 117 इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि किसी भी मेडिसिन स्टोर से आपको आसानी से मिल सकती है। बात करते हैं दोस्तों का लाभ के बारे में। दोस्तों इसी तरह जो सर्दी खांसी जुकाम जैसी समस्या रहती है, जो कब्ज जम जाती है बच्चे के सीने में, कमने की नाम लेते, इसके कारण से इसे डॉक्टर लोग प्रिस्क्राइब करती है। दोस्तों ये एंटीबायोटिक सिरप है। देने से पहले अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद इस जो सिरप को ज़रूर दें, क्योंकि बच्चे में ये जो लेने से बहुत जो साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलती है, जैसे कि वॉमिटिंग, डायरिया आदि देखने को मिलती है। डोजेस की बात करें, डॉक्टर इस बच्चे को देख के इसका मात्रा तय कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों मेरी सलाह से है कि कोई सा भी मेडिसिन देने से पहले अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। बात करते हैं दोस्तों वैक्सीनल किट के बारे में। दोस्तों ये 10 ml जो एक ग्लास की जो बटल में दिया गया है, 112 रुपये इसका जो प्राइस रखा गया है। दोस्तों इसका कंपनी प्रोडक्शन करती है एंटोड फार्मास्यूटिकल से जो प्रोडक्शन करती है, जो कि एक बेहतरीन कंपनी है। दोस्तों इसका जो कंपोजिशन दिया गया है, ऑलिव ऑयल ईयर ड्रॉप्स, यानी कि एक ऑयल दिया गया है जो कि बच्चे में कान में दिया जाता है। दोस्तों बच्चे के कान जब संक्रमण होती है, जिसके कारण से बच्चे कान में दर्द होती है, बच्चे की जो बहुत तकलीफ होती है बच्चे में, तो इसे डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करते हैं। इससे बच्चे में जो राहत मिलती है। मेरी सलाह से इसे देने से पहले अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद वैक्सीनल किट्स को आप ज़रूर दें, क्योंकि जो बच्चे होते हैं उसको देख के डॉक्टर लोग ही तय कर सकते हैं इसका जो मात्रा की। दोस्तों ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। जो अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इसी तरह वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर जाइए और बहुत सारी वीडियो पड़ा है, ज़रूर देखें। जय हिंद, वंदे मातरम। सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।